بس <applause> بس <applause>

ये उसका सीएम किए कितना पैसा मिलना चाहिए जो भी पैसा अवेलेबल था उसमें से दस हजार पच्चीस हजार रुपए की लेकिन जो टोटल फ्रॉड अमाउंट है वो दो सौ दो करोड़ रुपए का उसमें से फोर्टी सिक्स का नोटिफिकेशन आ गया है उसके बाद जो प्रक्रिया है ऑप्शन करवाने की

जब ये एफ आई आर रजिस्टर हुआ सर तो एफ आई आर के वेरी नेक्स्ट डे हमने भी made sure कि पुलिस ने है तो पूरे मंडल अधिकारी तलाठी, कलेक्टर तो दे कि जितने भी डायरेक्टर्स, चेयरमैन, बैंक मैनेजर्स जो थे उसमें पद संस्था के मैनेजर्स थे इनकी कोई भी प्रॉपर्टी का सेल नहीं होगा भाग नहीं, नहीं होगा अब सर तीन प्रकरण हमारे हाथ में आए हैं के अंदर राहत पट्टी काटा वहां की प्रॉपर्टी के लिए है तो स्पेसिफिक लेटर है पुलिस का कि मतलब ये प्रॉपर्टी इसके अंदर है और इसका इसका से फेर ना करेगा ये लेटर होने के बावजूद तहसीलदार साहब का क्या इंटरेस्ट है सर कि मतलब आ, वो उन्होंने हियरिंग लिए हियरिंग लेके ही कम टू अ कंक्लूजन कि जिस बंदा है पवन अधानी बोल के इसकी मदर और फादर एक साल से है तो जेल में है हरसू जेल के अंदर है वो आदर्श के अंदर डायरेक्टर्स है पवन अधाने इज डायरेक्टर इन यशस्विनी बैंक आपके तहसीलदार साहब अच्छी कमाई है व्हाट बेसिस आप इनकम टैक्स के पास से है तो ये है कि मनी ट्रेल क्या था करके उसमें तो सर ये सब जितने भी उन्होंने डिसिजंस लिए हैं आपको तो ये पुलिस कमिश्नर पुलिस के पास से लेटर आ गया सर कि आपने ये प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं करना है एंड स्टिल यू डू और हमारे लिए सर दिक्कत की क्या बात है कि अब जो लेने वाले हैं इसके अंदर प्रॉपर्टी इसमें एक पुलिस वाले का लड़का है सर वो पुलिस वाला जो पुलिस डिपार्टमेंट के लिए पैसा इकट्ठा करता है रिकवरी करता है काका साहब पंडित नाम का सारा पुलिस डिपार्टमेंट जानता है कि सारा मुकाका साहेब पंडित का काम जो है वो सिर्फ है तो पुलिस डिपार्टमेंट के लिए रिकवरी करना उसका लड़का बाईस साल का है तो एक प्रॉपर्टी खरीद लेता हमसे अब हम जाना किसके पास कि आपका तहसीलदार रेवेन्यू डिपार्टमेंट आपका ये कर रहा है पुलिस डिपार्टमेंट का बच्चा खरीद ले रहा है तो। तो तो। सर तो ये यशस्विनी क्या दूसरा मैटर है एफआईआर वाज रजिस्टर्ड ऑन अक्टूबर 2023 सर ये आपको भी सुनने के लिए अक्टूबर 2023 ला यशस्विनी मध्ये एफआईआर रजिस्टर्ड झाली आता ते एफआईआर मध्ये 16 लोकांचे नाव आहे सर तो 16 लोगों के नाम के अंदर है तो 14 नंबर नाम जो है सर वो यशस्विनी बैंक का मैनेजर चीफ व्यवस्थापक मुख्य व्यवस्थापक वो था गणेश नाना साहेब शिंदे ये आपके एफआईआर के अंदर है सर अक्टूबर दो को एफआईआर रजिस्टर हुई थी हुँ। हुँ। अब ये जमीन जो है ये जमीन जब बेची गई तो उसमें है तो सर ये तहसीलदार साहब का ये ऑर्डर पढ़िएगा सर इसके अंदर मैडम ये अपने पुलिस उपनिरीक्षक निरीक्षक एस आई डी पथक पुलिस आयुक्त कार्यालय पत्र क्रमांक स्वयं सदर पत्रुसार फिर न वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक विशेष तपास पथक आर्थिक गुने शाखा छत्रपति संभाजीनगर पत्र क्रमांक दिनांक चौबीस ग्यारह दोन हजार तेवीस चौबीस ग्यारह नोवेबर दो सर ऑक्टोबर ऑक्टोबर मध्य नोव्हेंबर मध्ये यांचे पी आय पत्र लिहितो आणि त्याच्यामध्ये काय लिहित सदर पत्रा आधारे कळविले आहे की श्री गणेश नानासाहेब शिंदे हे जे चौद्या नंबरचे आरोपी आहेत हे गुन्ह्यात आरोपी नाहीत सबब त्यांच्या मालकीची क्षेत्र तीन एकर जमिनीचे फेरफार बाबत आपल्या स्तरावर उचित कारवाई त्यांचे जे ऑफिशियल पीए आहे आहेत आता ते माझ्यावर आपलं हो नुकसानीच काय दावा ठोकायचं आहे चोवीस तास दिलेले आहे त्यांनी टोकले असते हे त्यांचे पीए आहे हे अजितदादासोबत मागे उभे आहे कोणी उभे राहू शकत नाही ऑफिशियल पीए आहे त्यांनी घेतली आता त्यांचं नाव आल्यानंतर पुलिस अंदर कशा दबावे प्रशासन कशा दबाव कुछ जाना सर। मतलब एक मंत्री है आपको भी अपनी नौकरी संभालने का सबको अपनी अपनी नौकरी देखने का है उसके अंदर और इनके ऊपर एक्शन लेंगे सर जो सीएम के साथ खड़े हुए हैं जो देवेंद्र फडनवीस के बाजू बैठे हुए हैं और जाना कहा मुझे ये बता दीजिएगा हमारा तो कोई लेना देना नहीं है ये लोगों को अगर पैसा नहीं मिलेगा तो हम जाए किसके पास पुलिस के पास, पास जाए तो है तो बोल रहा है कि नहीं आरोपी नहीं है संभाजी पवार ने संभाजी पवार फ्रंटमैन है तो फ्रंट तुम्हारीएसआई सर मतलब इतना कॉन्ट्रेक्ट कसा होता पीएसआई मनता करू नए आए नहीं तो आरोपी का, का विश्वास ये सब गोर गरीब लोग है ये मरने और मारने दोनों के लिए तैयार मैडम मैं, मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ मैंने इनको कैसा संभाल के लेके आया है मेरे को मालूम जिंदगी भर की कमाई है सर पांच लाख दस लाख दैसेल्डार साहब तो रेती के अंदर कितना रोज लेके जाते हैं उनकी जिंदगी भर की कमाई है साहब? बात तो सच मेहनत की है उनकी तो कमाई साहब। आज पावड़ा उनका गर, क्या है पाडवा होगा? तो आप सोचिएगा अन कितनी पैसे से? दाहा लाखों ना चाहे, पंद्रह लाख, बीस लाख, दो तो लाख सर एक महिला जो चढ़ी थी मैडम गेट के ऊपर आपने लास्ट टाइम जब हमारे ऊपर आंसू गैस छोड़े थे सर ने तो महिला के कितने पैसे थे है आठ हजार आठ हजार रुपये थे सर ते आठ हजार रुपये तिला जेव पर तर तिचा आनंद का हो आता सर याच्या बाबतीत आमची अपेक्षा हे आहे अधिकारी प्रामाणिक असेल

तर ते हिअरिंग मध्ये उपस्थित राहतो आपल्या शेजारी आरोपी जे आहे मुख्य आरोपी जे पोलीस मंत्र की ते फरार आहे ते ऍबस्कॉन्डिंग आहे ते हिअरिंग ला उपस्थित असतात तसे तर ता कारण त्याला विकायची आहे प्रॉपर्टी मग त्याला पोलिस फरार आहे सर अजून हो अजून अजून सर काय असतो तेव्हा आम्हाला माहिती आहे डिपार्टमेंट के अंदर, ते सगळं वर्दीवर येत जे येत ना ते सगळं वर्दीवर येत आम्ही रिस्पेक्ट करतो आपल्याच पण असं नाही आहे की ते ईओडब्ल्यू चा आहे आमचं काही देणं घेणार नाही आम आदमी समजतात पोलिस पोलीस समजतं ईओडब्ल्यू केमेंट के तो उपस्थित रहते नहीं है। ऐसा है सर की मतलब एक साल के बाद है तो अब धीरे धीरे कोर्ट है तो कंडीशनल तो बेल, बेल अंदर रहने के बाद तो इनकी अगर ये हालत है सर तो बाहर आने के बाद ये लोग क्या करने वाले सर हमको एक्सप्लेनेशन आप तहसीलदार साहब के पास से दिलाइए सर आम्हाला ज्यावेळेस आरोपी पे अंबादास आम आम्हाला काय म्हणत होता माहिती कायद्याने भेटा कायद्याने भेटा आम्ही ज्यावेळेस स्टेशनला जात होतो त्यांच्यावर गुन्हा दाखल करण्यासाठी त्यावेळेस आमची एफ आय आर नोंद होत नव्हती साहेबांमुळे त्यांच्यावर एफ आय आर गेली म्हणजे किती आजच्या गोष्ट तोड फोड झाली लोकांचा अप्रोच झाला तरी लोक आत्महत्या केली आणि किशा सर मारामारी झाली ती सुद्धा गुन्हे ऍक्शन घेतली फक्त साहेबांनी सोळा सप्टेंबरला सर आम्ही मोर्चा काढला होता तीन तीन मंत्री आले होते आम्हाला असं वर्ष का तुमचा पैसा दीड महिन्यामध्ये दिन दीड महिन्याचं दीड वर्ष झालं एक रुपया सुद्धा नाही आज सर असं कुठं गेलेलं आहे का गरीबाचा मुलगा कधी सी ए होऊ शकत नाही कधी कलेक्टर होऊ शकत नाही कधी डॉक्टर होऊ शकत नाही का मला दोन लेकडे सर मी आज नारायण पण माहिती दोन लेकरच घेत पैसा कमवते माझंच पण स्वप्न आहे माझा मुलगा सीए हो माझा मुलगा मोठ्या पोस्ट वर जाऊ ना गरीबाचा मुलगा असं राजकारण मानला जात नाही कारण मी गरिष्ठ राजकारण चालतो सर

या होत आहे का मी आपल्याला दाखवतो त्याच्यामध्ये पोलिसांनी स्पष्टपणे लिहिलं होतं की नावासही दिलं होत की पवन अधाने सविता अधाने यांच्या नावाने मानकापे यांच्या नावाने जे जे प्रॉपर्टीज आहे त्याच्या कोणत्याही रजिस्ट्री फेरफार होऊ नये असा असून मध्ये आपण काय लिहितो की म्हणजे ते लोकांनी कोर्टामध्ये जायचं मग पोलिसांची वर्दी आपण घालूनच आहे आपण कशाला पोलिसांकडे जाऊ जाऊन इनडेफिनेट स्ट्राईक वर सगळ्यांना घेऊन बसणार आहे डॉक्युमेंटरी एडन्स आहे आमच्याकडे मधलं असं नाही आहे की आम्ही काही आरोप करत आहे आहेत धामणगावची जे प्रॉपर्टी आहे धामणगावची प्रॉपर्टी मध्ये पी एस आय ने तुम्हाला लिहिलेले आहे की फेरफार करून धामणगाव पिसादेवीचा याच्यात कोण अपेक्षा पिसादेवी मध्ये ठेवीदारांनी थे, बारा ठेवीदारांनी लिखित मध्ये दिलं होता त्यांनी क्लॅरिफिकेशन मागितलं का पोलिसांकडून की हे प्रॉपर्टी सुद्धा आलेली आहे आपण हिअरिंग घेण्याचा अधिकार आहे ना कॉन्सी ज्युडिशियल लिहित मध्ये दिले तर त्यांनी क्लॅरिफिकेशन मागितलं का पोलिसांकडून की बाबा हे पण प्रॉपर्टी आलेली आहे विकण्यासाठी की फक्त विकणाऱ्या आपल्याकडे आला आणि आपण ऑर्डर पास करून दिला

गणेश नानासाहेब शिंदे त्याच्यामध्ये पी एस आय म्हणतो की नाही पीआय म्हणतो की नाही तर म्हणजे या दोघांमध्ये आता त्यांच्याकडे प्रकरण आलेलं आहे दोन डॉक्युमेंट त्यांच्या समोर आहे सर की एक पी एस आय बोलतो की पी पीआय म्हणतो की ते आरोपीच नाही आहेत मग त्यांच्या जजच्या कुर्सीवर बसल्यानंतर त्यांनी क्लॅरिफिकेशन मागायला नको होत आणि हे एफ आय आर मी रेजिस्टर केलं सर हे नाव मी टाकलेलं आहे आरोपी चौदा नंबरचा आरोपी जे आहे मी टाकलेला आहे का माझाच प्रस्ताव देतो हे रद्द करतो तर सोपं थोडी आहे साहेब तुम्हाला सोयी सोडणार आम्ही खर असं थोडी असतं की इम्तियाज अलीलने आणलं आणि आम्ही परत पुन्हा ते करत ते आम्ही कलेक्टर साहेबांना नसेल प्रमाणितपणे काम करत असेल तर त्यांच्यावर एफ आय रजिस्टर करायला पाहिजे प्रमाणितपणे आपण कलेक्टर साहेबांना मी सांगणार आहे असं होत नाही साहेब की मी प्रकरण आणल्यानंतर तुम्ही हे सांगणार की हो मी परत घेणार आहे आता परत नाही घेत म्हणलं पुनर्वसनासाठी करू ते फेरफार रद्द करण्यासाठी जेव्हा केलं साहेब त्यांनी विकून टाकलेली आहे जी जागा घेतली स्टील देशातले सगळे श्रीमंत लोकांमध्ये असते तर गेले असते ना मग फेब्रुवारी मध्ये यांनी ऑर्डर दिल्यानंतर चार पाच महिने कशा थांबले होते का त्याचा फेरफार झाला नाही हे प्रश्न त्यांना विचारला काहीतरी होतं ना त्याच्यामध्ये ढोल नाही तर तहसीलदार साहेबांचा आदेश आल्यानंतर मंडल अधिकारी तलाठी त्यांनी एक दिवस आठ दिवस दहा दिवस एक महिन्यामध्ये करायला पाहिजे चार पाच महिने कशाला थांबले कारण त्यांना माहीत होत की हे जे ऑर्डर पास झालेलं आहे हे बरोबर नाही आहे आम्ही पण अडचण मध्ये येणार आहे अरे अर्थाने तर तिघांवर ही मतलब एफ आय आर रेजिस्टर व्हायला पाहिजे आपण निर्णय घ्यास नाही तर आम्ही तर काय आहे हे सगे जो मोटे उद्योगपति है पैसा पैसे कभी मिलना विश्वास है पुलिस कमिश्नर नवीन आने माला अनेकता आश्वासन दिल्ली है आउट ऑफ द वेज जाऊ

चलिए आदर्श का जो घोटाला हुआ था उसके बाद पता चला कि आदर्श के ही डायरेक्टर्स चेयरमैन जो है वो यशस्विनी पद संस्था के अंदर है फिर वही डायरेक्टर्स जो है वो कृष्णा पद संस्था के अंदर है यानी कि इनका धंधा हो गया था कि बहुत सारे पद संस्था खोल देना लोगों को लालच दिलाना कि हम इतना इंटरेस्ट रेट देंगे ये मामले के पीछे हम पिछले सवा साल से लगे हुए हैं और हमारी कोशिश ये है कि जो गरीब लोग हैं जिन्होंने अपने जिंदगी भर की कमाई इसमें डाले हैं उनका पैसा उन्हें मिलना चाहिए मुझे इस बात की खुशी है कि पूरे महाराष्ट्र के अंदर आदर्श नागरी पथ संस्था ये एक ऐसी पथ संस्था है कि जहाँ पर पहली मर्तबा किसी पद संस्था के ठेवीदारों को डिपॉजिटर्स को उनका पैसा मिलना वापस हो रहा है उसमें चाहे वो दस हजार हो पच्चीस हजार हो अब वो दो लाख शुरू करेंगे फिर पांच लाख शुरू करेंगे तो ये पैसा धीरे धीरे लोगों को मिलना शुरू हो रहा है ऐसे कई सारे पद संस्थाएं हैं जो कई सालों से डूबी हुई है लेकिन उनके पीछे कोई पड़ा नहीं है इसीलिए उन्होंने अपने आप कैसा मैनेज करके प्रशासन को पुलिस को डीडीआर ऑफिस को मैनेज करके वो पैसा लेकर गायब हो गए हैं आदर्श के लिए हमने इनसे वादा किया था इनका एक एक, एक रुपया वापस करेंगे अब ये मामला जब यहां तक पहुंच गया है कि एम का ऑर्डर आ गया एम के कई सारे प्रपोजल समोसे प्रपोजल्स डीजी ऑफिस के अंदर पड़े हुए है सिर्फ आदर्श का नोटिफिकेशन हम निकालने में कामयाब हुए अब वो वक्त आया था कि एमपीआईडी के अंदर जितने भी आदर्श की प्रॉपर्टीज है उसका लीलाओ करके ये पैसा वापस इन्हें दिया जाना है तो अब पता चल रहा है कि जो फरार आरोपी है वो फरार आरोपी तहसीलदार से मिलकर ये प्रॉपर्टी बेचने का काम कर रहे हैं ऐसे तीन प्रॉपर्टीज हमारे सामने आए जिसके पूरे दस्तावेज लेकर आज हम कलेक्टर ऑफिस के अंदर आए कलेक्टर ऑफिस के अधिकारियों को हमने पूरा बताया फिर तो पुलिस कमिश्नर के पास गए उनको पूरा बताया कि किस तरीके से हैरानी की बात यह है कि पुलिस वाले का लड़का भी है तो ये प्रॉपर्टी खरीद रहा है जालना के धन्ना सेठ भी ये प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं और हद तो ये हो गई है कि सहकार मंत्री जो इस जिले से ताल्लुक रखते हैं इस शहर से ताल्लुक रखते हैं उनका पीए भी ये जमीन खरीद ले रहा है तब तो सवाल ये पैदा होता है कि इतने बड़े बड़े लोग अगर ये जमीन खरीद रहे हैं तो इनका पैसा इन्हें वापस कब मिलेगा करके तो हमने ये जब शिकायत दर्ज कराई तो तहसीलदार को बुलाया गया और तहसीलदार ने पूरे डॉक्यूमेंट्स देखने के बाद तीन मिनट के ठीक है मैं ये तो केस इसका मतलब यह है कि जो प्रॉपर्टी हमारे सामने आ गई तुमने बेमानी करके है तो ये सब इसके अंदर फेरफार कर डाले और जब हम सामने लेकर आए तो तुम हमको यह कहते हैं कि नहीं मैं वापस लेकर आ जाऊंगा हमने फिर पुलिस कमिश्नर को ये बताया और उनसे ये मांग की कि अगर आपके लेटर देने के बावजूद भी अगर ये फेरफार हो रहा है तो इससे साफ जाहिर होता है कि यहाँ के अधिकारी जो है ये पैसा लेकर ये सब धंधा कर रहे हैं पुलिस कमिश्नर ने आश्वासन दिया है कि मैं ऑलरेडी हमारे पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर जो कोताही हुई है तो उसके खिलाफ हमने इंटरनल इंक्वायरी ऑलरेडी ऑर्डर औरेड़ कर दिए है और जो अधिकारी कलेक्टर ऑफिस से संबंधित है उनके खिलाफ एफ रजिस्टर करने के लिए कलेक्टर के साथ चर्चा करके उन्होंने ये आश्वासन दिया कि हमें एफ रजिस्टर करना इसलिए भी जरूरी है ताकि ऐसा कोई दूसरी जगह के ऊपर भी ये प्रॉपर्टी बेची जा रही है तो सब अधिकारी को मालूम पड़ जाना चाहिए कि ये प्रॉपर्टी जो है ये बेच नहीं सकते है करके अब कल जब मैंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि माननीय हमारे सहकार मंत्री अतुल सावे साहब के पीए ने भी ये प्रॉपर्टी खरीद ली है करके तो आज उन्होंने एक पेपर के अंदर बयान दिया और ये कहा कि इम्तियाज जलील झूठ बोल रहा है करके और मैं इम्तियाज दलील के खिलाफ मानहानि का दावा कोर्ट में दायर करूंगा उन्होंने कहा कि जो बंदे ने प्रॉपर्टी ली है वो मेरा पीए है ही नहीं करके तो मैं मेरे मित्र अतुल सावे साहब को बताना चाहता हूं इम्तियाजी जब मुंह खोलता है तो जब तक उसके पास पुरावे नहीं रहते हैं तो मुंह नहीं खोलता हूं अब अगर आप ये कह रहे हैं कि आपका पीए नहीं है तो मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखाना चाहता हूं साहब वो तस्वीरों से ये साफ हो जाएगा ये गृह निर्माण मंत्री माननीय अतुल जी सावे साहेब सुए सहायक हमसे मित्र श्री उल्हास पाटिल ये आपके सुय सहायक है पीए है ये आपकी जब मीटिंग हो रही है जब आपके सरदार के साथ आप बैठे हैं देवेंद्र फडनवीस के साथ जो जो पीछे बंदा पट्टा डाल के खड़ा हुआ है ये आपका पीए है. ता है वो आपका पीए है वरना कोई भी जा नहीं सकता है तो अगर अतुल सावे साहब को मैं चैलेंज कर रहा हूं अड़तालीस घंटे का टाइम दे रहा हूं अगर है हिम्मत तो मेरे खिलाफ मानहानी का दावा ठोक के दिखाओ मैं तुम्हारे को अदालत के अंदर दिखाता हूं ये देखिए ये महाशय ने गरीबों की प्रॉपर्टी ली है ये आदर्श के ठेकेदारों की प्रॉपर्टी खरीदी है और आप कह रहे हैं कि ये मेरा कोई है ही नहीं, नहीं करके आ, ये देखिए ये जिस ये इनका काम था ये मुख्यमंत्री ने इनके पैसे दिलाना चाहिए था देवेंद्र फडणवीस ने दिलाना चाहिए था जिसके गले में हाथ डाल के खड़े हुए हैं लेकिन अब जब मामला सामने आ गया तो सीधा कहते रहे हैं कि मेरे है ही नहीं पीए करके चलिए आप केस लड़ाइएगा मेरे खिलाफ अदालत के अंदर बात जो होगी जो कालिका वाला मामला है वो भी देखिये पीसा, पीसा जमीन बेची गई है उसका मार्केट वैल्यू अगर देखा जाए तो कम से कम वो चार से पांच करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है लेने वाले कौन है तो लेने वाले जालना के गोयल सेठ बोल के है बता रहे बहुत बड़े धन्ना सेठ है उसमें ये ऑर्डर भी किसने पास किया तो यही तहसीलदार साहब ने पास किया है करके कि उसमें तो हमारा ये सवाल है कि तहसीलदार साहब को इतना इंटरेस्ट क्या था जब उन्हें मालूम है कि ये प्रॉपर्टी बेच नहीं सकते फेरफार कर नहीं सकते लेकिन उसने कहा कि भैया मेरे जेब में पैसे आ रहे हैं मैं ना पुलिस को गिनूंगा ना किसी को गिनूंगा और मैं मेरा ऑर्डर पास करते रहूंगा उन्होंने अपना ऑर्डर पास कर लिए है अब तहसीलदार का वक्त आ गया है कि वो भी घर पे जाके बैठ जाए और वारों का धंधा शुरू कर दे